Good morning, student. In my previous class, I have explained you the lesson that is the Earth and the solar system. In that, I have explained you about the sun, our planet that is Earth, and the solar system. Today, I will explain you about the other planets also. The first planet that is very close to the sun. It is named after the messenger of Roman gods. It is the closest planet. It is the closest to the earth. There is difference between day temperature, which is 400 degrees Celsius, and night temperature, that is -170 degrees Celsius. Now talking about the second planet, that is Venus. Venus is named after a Roman god of love and beauty. It is the second planet from the sun. सन से वो सेकेंड प्लैनेट आता है डिस्टेंस अगर लिया जाए तो इट इज सेम एज द साइज ऑफ द अर्थ उसका सेम साइज है ऑलमोस्ट लाइक एन अर्थ इट इज ऑल्सो नोन एज अर्थ ट्विन इट इज विजिबल आफ्टर इट इज विजिबल आफ्टर सनसेट जब सनसेट हो जाता है वी कैन सी दिस वीनस प्लैनेट एंड आफ्टर द सनराइज ऑल्सो सनसेट जब होता है व्हेन वी सी द Venus, it is known as an evening star. और जब सन राइज होता है राइज होने से पहले हम इसको देख सकते हैं Venus planet को then it is known as morning star. Okay? Now talking about Mars. Okay? Mars is named after Roman god of war. It is also known as a red planet. Mars का साइज कितना होता है हाफ द साइज ऑफ द अर्थ इट हैज ऑलमोस्ट सेम पीरियड ऑफ रोटेशन एज अर्थ गॉट इट नाउ टॉकिंग अबाउट द जुपिटर जुपिटर इज नेम्ड आफ्टर द रूलर ऑफ रोमन गॉड्स इट इज द लार्जेस्ट प्लैनेट इन द सोलर सिस्टम जुपिटर हैज 53 नोन मून एंड इट इज डिस्क्राइब्ड बाय नासा as a mini solar system. Now talking about the other planet that is Saturn. It is named after Jupiter's father in Roman mythology. Most of the beautiful planet, it is the most beautiful planet in the solar system. It has a bright ring around the equator. ठीक है? And it has 53 known moons jupiter ke paas bhi utna hi hai moon and this planet jo hai sorry this planet is also having 53 known moons talking about uranus it is named after greek god of the sky and it was discovered in 1781 okay uranus has ring around the equator iske paas bhi ring hota hai equator ke paas and it has 27 known moons Again, the next planet that is Neptune is named after Roman god of sea. It is similar to Uranus in size and structure. Uranus ki tarah iska size hai aur structure hai. So these two planets ko ek naam diya gaya hai that is twin giants. It has 8 known moons. Okay? Now talking about the satellite. Satellite kya hota hai? Satellite is The word satellite means attendant or a companion. Satellite do not have their own heat and light. They get heat and light from the sun. Yeah, they reflect the light of the sun. सबसे पहला satellite जो था, it was moon. And now there is 100 known satellites. Mercury and Venus have no satellite. That means no moon. ठीक है नाउ टॉकिंग अबाउट द मून इट इज एन हेवनली बॉडी विच इज क्लोजेस्ट टू द अर्थ अर्थ के सबसे पास यही सैटेलाइट होता है ठीक है इट इज इट्स एवरेज डिस्टेंस जो है अर्थ से कितना है 384,400 किलोमीटर और इसकी डायमीटर है 3,480 किलोमीटर डायमीटर यानी distance moon diameter got it
Now moon takes same time to complete its rotation as well as revolution. जितना वो rotation और revolution में same ही time लेता है. इसलिए we can see only one face of the moon. एक ही face हमको moon का दिखाई देता है. Now the next one, that is asteroids. Talking about the asteroids, it is the small planets like solid object found in a solar system. It is also known as planetoids or minor planets. ठीक है? और ये कहाँ पाए जाते हैं? It moves in its own orbit. और ये पाए जाते हैं मार्स और जुपिटर के पास. ठीक है? इन्हीं के ऑर्बिट में यू कैन फाइंड एस्ट्रॉइड्स. नाउ मीटियोर्स आर ऑल्सो मीटियोर्स, जैसे आपने रात को कभी देखा होगा ना टूटता हुआ तारा, उसी को बोलते हैं मीटियोर्स. ठीक है? एवरी नाइट वी सी सम ब्राइट स्ट्रिंग ऑफ लाइट कॉल्ड मीटियोर्स. क्लियर है? इट इज ऑल्सो नोन एज अ शूटिंग स्टार. तो जो मीटियोराइड्स होते हैं ना, दे आर स्मॉल पीस ऑफ रॉक्स रिवॉल्विंग अराउंड द सन. ये सन के गोल घूमता है. ठीक है? इट इज पीस ऑफ अ स्मॉल पीस ऑफ अ रॉक. ठीक है? जब इट इज वेरी स्मॉल, तो ये व्हेन इट कम्स नियर द एटमॉस्फेयर ऑफ द अर्थ, जब ये एटमॉस्फेयर के पास आता है धरती के, जब एटमॉस्फेयर में आ जाता है, इट स्टार्ट बर्निंग, वो जलना शुरू हो जाता है. और पूरी तरह से जब वो जल जाता है, इट फॉर्म्स अ गैस, है ना. लेकिन कभी कभी इसकी साइज थोड़ी सी बड़ी होती है, तो ये पूरी तरह से जल नहीं पाता है. उसके पहले इट फॉल्स ऑन द अर्थ, धरती पे गिर जाता है, एंड यू कैन फाइंड अ क्रेटर्स, यानी बड़े बड़े होल्स वो धरती पर बना देता है. क्लियर है? दैट इज नोन एज मीटियोर्स. ये हो गया मीटियोर्स के बारे में. नेक्स्ट वन, दैट इज कॉमेट. कॉमेट, देयर आर अबाउट 200 crore कॉमेट. ठीक है? कॉमेट्स आर ह्यूज लंप ऑफ स्नो एंड रॉकी डस्ट. इट इज मेड अप ऑफ स्नो एंड रॉकी डस्ट. इट मूव्स इन इट्स ऑर्बिट. अपने ऑर्बिट में कॉमेट्स भी मूव करते हैं. सबसे इंपॉर्टेंट जो कॉमेट यू कैन फाइंड वाज हैलीज कॉमेट. ये 76 इयर्स के बाद दिखाई देता है. इट वाज सीन इन 1986. अब दिखाई देगा आपको ये 2062 में. क्लियर है? जब ये कॉमेट है, व्हेन इट कम्स नियर द सन, जब ये सन के पास आते हैं, इट स्टार्ट्स ग्लोइंग, ये चमकना शुरू हो जाता है, एंड इट डेवलप्स अ टेल, एक टेल की तरह फॉर्म जाता है. यही है कॉमेट. अब नेक्स्ट वन वी विल टॉक अबाउट, दैट इज कॉन्स्टिलेशन, दैट इज ग्रुप ऑफ ब्राइट स्टार्स, जो कोई ना कोई पैटर्न फॉर्म करते हैं, दैट इज नोन एज कॉन्स्टिलेशन. Now most easily recognized constellation is Saptarishi. Saptarishi एक ऐसा constellation है जिसे हम देखकर आराम से recognize कर सकते हैं, पहचान सकते हैं. It is a group of 7 star. और पहले जो लोग हैं ना, वो pole star की help से they used to find the north direction. और ये pole star तभी आप find कर सकते हो जब Saptarishi के बारे में पता हो. Saptarishi का जो 7 stars होता है, if you can find straight up the pole star. ठीक है? सीधा आपको दिखाई देगा ऊपर, दैट इज पोल स्टार. अंडरस्टूड? टुडे आई हैव एक्सप्लेन यू अबाउट डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्लैनेट एंड सैटेलाइट्स, है ना, देन एस्ट्रॉइड्स, मीटियोर्स, कॉमेट्स एंड कॉन्स्टिलेशन. दैट्स ऑल फ्रॉम दिस टॉपिक. इफ यू हैव एनी डाउट, यू कैन कॉन्टेक्ट मी. थैंक यू.